जंगल के अंदर भाई मिले अमेज़न की सबसे जंगल में बहुत अजीबोगरीब ही जीव जिन्हें खतरनाक देखकर तो आप भी चौंक जानवर देखे जाएंगे। गए। अमेज़न फॉरेस्ट में कुछ देखिए टूरिस्टों ने इस सांप को। विशालकाय सांप को अपने कैमरा में कैप्चर किया था, जो देखने में काफी बड़ा और खतरनाक लग रहा था, जिसके हजारों बच्चे इसके बिल के अंदर बैठे हुए थे, जिसे लोग टाइटेनोबोआ बता रहे थे, जिसे काफी बार अमेज़न रिवर में भी ऐसे ही बड़े और खतरनाक सांप को देखा गया था, जिसकी लंबाई करीबन 40 फीट के आसपास बताई जा रही थी। नेक्स्ट, अगर आप भी कभी नदी में ऐसे ही नाव चलाने के लिए जाते हो और आपके ऊपर कोई बड़ा समुद्री जीव अटैक कर दे, तो वहाँ से भागने की कोशिश कभी मत करना, क्योंकि ऐसी नदी में काफी बड़े बड़े मगरमच्छ गांठ लगाकर बैठे होते हैं, और जैसे ही आप यहाँ से भागने के लिए हलचल करेंगे तो ये तुरंत आपके ऊपर अटैक कर देंगे। इसलिए जब तक ये जीव चले नहीं जाते, आपको बिल्कुल स्टेच्यू होकर वहाँ पर बैठ जाना है, तभी आप इनके अटैक से बच सकते हो।